नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्लैक एंड डेकर G720 एंगल ग्राइंडर के बारे में। ग्राइंडर को लेकर दोस्तों हमसे अक्सर हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर कमेंट कर पूछ रहे थे कि यह ग्राइंडर मशीन कितने की आती है। तो उन्हीं दोस्तों के लिए हमने एक वीडियो बनाया है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल धाकड़ा आर्यन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप वीडियो में दिख रहे रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बिना देर किए दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये जो ग्राइंडर है हमने अमेजन से परचेज़ किया है दोस्तों, जो कि 1599 रुपये में हमने इसको परचेज़ किया है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अपन बॉक्स को ओपन करते हैं, जो कि अमेजन की तरफ से पैकिंग किया था। हमने इसे ऑनलाइन परचेज़ किया है। हम बॉक्स को ओपन कर रहे हैं। बॉक्स को ओपन किया तो ये ब्लैक एंड डेकर 820 वोल्ट का ये जो ग्राइंडर है, ये बिल्कुल कंपनी का बॉक्स है, आप देख पा रहे हैं। अब बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स को ओपन कर रहे हैं। तो बॉक्स को ओपन किया आपने दोस्तों, तो जो पॉलीथीन, बॉक्स को ओपन करने के बाद पॉलीथीन है, पॉलीथीन को ऊपर उठाएंगे तो पॉलीथीन हटाएंगे अपन। तो ये जो अपना ग्राइंडर है ये हमारे सामने है, ब्लैक एंड डेकर। ये जो मॉडल नंबर आप देख सकते हैं G720 0R स्मॉल एंगल ग्राइंडर, बहुत ही बढ़िया है, पावरफुल है। 820 वोल्ट का है, 11,000 RPM है। और ये इसके साथ आप देख सकते हैं 2 मीटर की केबल आई है, इलेक्ट्रॉनिक केबल 2 मीटर लेंथ की है। और जो तो उसके लिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो ये जो है कंपनी ने अपने को बहुत ही बढ़िया सेफ्टी गार्ड दिया है, जिससे कि कटर लगाते हैं अपन तो चलाते हैं, तो अगर कटर वटर कुछ दिक्कत के कारण टूट जाता है तो उससे अपने को हानि नहीं होती है और सेफ्टी गार्ड की मदद से अपन सुरक्षित रह सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों। तो इसमें बॉक्स के अंदर देखते हैं तो एक हैंडल मिला है अपने को, जो कि सेफ्टी के लिए अच्छा होता है। तो इसको अपन कस लेते हैं होल के अंदर, और इसको ऐसे कसने के बाद अपन ऐसे चला सकते हैं। इस प्रकार कस के अपन इसे 3 चला सकते हैं, जिससे कि अपनी सेफ्टी बने रहे, इधर उधर डोले नहीं, बहुत ही सरल तरीके से चले। इसमें दोस्तों हैंडल 3 कंपनी ने 3 तरह लगाने को दिया है। तो अपन ने एक तरफ लगा लिया है, ऐसे 3 होल दिए हैं, अपन 3 होल में लगा सकते हैं। दूसरी तरफ जिस तरफ अपने को आसानी रहे, जिस तरह अपने को घिसना है, काटना है, जैसे जैसे अपने को जिस तरफ इसको चलाना हो ना, वैसे वैसे अपन इसको कस लेंगे अच्छे से और आराम से पकड़ सकते हैं, जिससे कि अपने को सेफ्टी रहे और डोले नहीं। इधर भी इसको कस लेंगे, जिस तरफ भी अपने को घिसाई करना है, कटिंग करना है, जैसे भी अपने को चलाना है वैसे वैसे इसको कस लेंगे और अच्छे से पकड़ लेंगे, जिससे कि अपने को चलाने में आसानी रहे और सुरक्षित रहें अपन। इसके बाद अगली बात करते हैं दोस्तों। तो बॉक्स के अंदर देखते हैं अपन, आगे देखते हैं दोस्तों। तो अपने को एक की मिली है सेफ्टी गार्ड कवर लगाने की, जिससे अपन देखते हैं कि पॉलीथीन के अंदर रखा हुआ कंपनी ने ये सेफ्टी की है, जिससे कि अपन इस की से अपन कवर को खोल सकते हैं। इसका बोल्ट है, इसको आसानी से खोल के कस सकते हैं। इस की को ऐसे लगाकर जो सेफ्टी कवर लगा हुआ है इसको अपन कस के खोल लेते हैं। खोलने कसने के काम करता है। इस प्रकार इसको घुमा लेंगे अपन और इसको खोल लेंगे। इस प्रकार अपन इस एलंकी से इसको खोल के इसको आसानी से निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, बॉक्स की तरफ चलते हैं। तो बॉक्स के अंदर अपने को एक और पॉलीथीन दिखाई दे रही है, इसके अंदर देखते हैं अपन। तो इसके अंदर हमको दिख रहा है एक तो की है, स्पेनर है इसका, जो अपन ये स्पेनर है, जिससे कि अपन
जो अपना कटर रहता है ना, उसको खोलने कसने का काम करते हैं। तो इसको कसने के लिए तो दोस्तों देखते हैं ये कीए जो अपने कटर रहता है ना, उसको कसने का काम करते हैं। तो इसे कसने से पहले दोस्तों ये घूमता है, तो इसके लिए कंपनी ने अपने को पीछे एक बटन दिया है, की है, ये वाली की को अपन दबाएंगे। इसको दबाने के बाद अपन इस स्पिनर से इसको एक घूमेंगे, कसेंगे, खोलेंगे ना, तो ये घूमेगा नहीं, लॉक हो जाएगा। तो इस प्रकार इसको लॉक कर खोल रहे हैं अपन इस की से। इस प्रकार इसे खोलकर अब हम आपको एक कटर भी लगा कर बता देते हैं। ये कटर देख लीजिए आप, गोल्डन बुलेट का कटर है, जो आटा चक्की घिसाई और कटिंग दोनों का काम करता है। अपने को कुछ स्टोन वगैरह काटना होता है ना, पत्थर वगैरह, पॉलिश पत्थर या कुछ भी काटने का काम करता है, तो उसमें भी काम करता है। और अपनी आटा चक्की घिसाई दोनों का काम करता है, कटिंग और घिसने का। तो हम आपको इसको लगा के बता देते हैं। ये स्टोन है जो 90। फिर अपन बॉक्स की तरफ देखते हैं दोस्तों, तो और क्या मिलता है अपने को कंपनी की तरफ से। तो देखते हैं कि एक और पॉलीथीन है, इसके अंदर अपने को ओपन करते हैं इसको, तो इसके अंदर से अपने को एक वारंटी कार्ड मिलता है दोस्तों, देख लीजिए आप, जिसकी ब्लैक एंड डेकर की 6 मंथ की वारंटी है कंपनी की, ये अपने को मिलता है। उसके बाद इसके नीचे अपन देखते हैं तो अपने को क्या मिलता है। तो ये ब्लैक एंड डेकर का इसका यूज़र गाइडलाइन मिलती है, इससे अपन यूज़ करने का तरीका इसमें बताया गया है। सेफ्टी वगैरह के लिए सब कुछ इसमें बताया गया है, और कैसे क्या यूज़ करना है वो सारा इसमें बताया गया है। तो हमने इसके हैंडल भी लगा रखा है, कटर भी लगा रखा है, बस चलाना बाकी है। तो हम आपको इसको चला के बताते हैं दोस्तों। चलाने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये बहुत ही पावरफुल और 11,000 RPM के साथ चलता है। तो दोस्तों आपको एक ध्यान रखना है कि अपने को चक्की की सिसाई करते समय या कोई सा भी इसका यूज़ करते समय अपने को अपनी सेफ्टी का ध्यान रखना है। अपने हाथ में सेफ्टी ग्लव्स या सेफ्टी मोजे पहनकर या आँखों में चश्मा लगाकर और अपनी सेफ्टी का ध्यान रखकर ही इसका यूज़ करना है। ये बहुत ही पावरफुल होते हैं दोस्तों, बहुत ही खतरनाक होते हैं। तो इन सेफ्टी बनाए रखकर इसको यूज़ करना चाहिए दोस्तों, ताकि अपने को कोई भी दिक्कत ना हो। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए इसे चालू करके अपन देखते हैं। तो हम इसको चला के बता रहे हैं आपको। तो ये हमने इलेक्ट्रिक बोर्ड में पिन लगाई है इसकी, और अपन ये जो ऑन ऑफ का स्विच है यहाँ से इसको लॉक भी कर सकते हैं और अपन ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। इससे चलाना हो तो अपन इसको लॉक का सिस्टम भी है, कंपनी ने बहुत ही बढ़िया सिस्टम दिया है। तो अपन इसको चला के बता रहे हैं आपको, तो आप देख लीजिए। तो दोस्तों हमको हमेशा इसका यूज़ करते समय अपने को इस बात का ध्यान रखना है कि अपनी सेफ्टी बनाए रखने के लिए इस गार्ड का उपयोग करना है, सेफ्टी गार्ड का, और अपने हाथों में भी ग्लव्स मोजे वगैरह पहनकर, इस चश्मा लगाकर इसका यूज़ करना है, ताकि अपनी सेफ्टी बनी रहे। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों।